न्यूज BRR चैनल में आप सभी का स्वागत है। हर खबर को पाने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। आज की मुख्य समाचार, नागा चुक्ति और एकीकरण के ऊपर डिमासा कांग्रेस ने आज एक प्रेस मीट राजीव भवन में किया। आज डिमासा हफलोंग राजीव भवन में एक प्रेस मीट में सांबादिकों को संबोधित करते हुए भारत सरकार के साथ NSCN का होने वाला नागा चुक्ति और इसमें नागा इलाका को एकीकरण के ऊपर अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए कहा कि वे नागा चुक्ति के हस्ताक्षर होने पर स्वागत करते हैं, लेकिन इस चुक्ति में डिमासा जिला और राज्य की किसी भी इलाका पर किसी भी तरह की एकीकरण अथवा विकास परिषद की गठन को इसमें शामिल ना करने की और अखंडता बनाए रखने की आग्रह किया। You might be all aware that the government of India is currently having talks with NSCN IM and other groups from Nagaland. And October 31st is supposed to be the deadline. We from Dimasa want to wish all the best to all the participants in the talks, and we wish that a solution is reached as soon as possible, and peace is what we all want, and we wish all the best. But at the same time, I think we have to remind ourselves, because in the initial demand, there is also mention of some territories of Assam, which includes Dimasa district. Now the problem is the agreement which was signed in 2015 between the Modi-led BJP government and NSCN IM has not been disclosed till date. So we are kept in the dark, and we don't really know what are the consequences, what will be the consequences. So we are left with no choice but to keep raising our opinions and our views on this. Similarly, representatives from the state of Manipur has also done the same. And today we would like to remind people that Dimasa district is the oldest autonomous council. We are under the 6th schedule of the Constitution of India. And our autonomous council is a success story, you can say, in terms of representation of all the tribes who live here. No other autonomous council under 6th schedule has been able to function the way that our district has been able to function. There has always been representation, and all the stakeholders and indigenous tribes have been represented, and we hope that this will continue in the future. So anything in this agreement which might hamper this scenario is not what we seek for. So last year also we had to lose two of our young martyrs, Mithun Dibragate and Prabanta Hakmausa. And at the time, the people of Dimasa had clearly stated their opinions that any compromise, whether it be in the form of a development council or a territorial council, will not be accepted. 6th schedule of the Constitution of India safeguards all the rights of indigenous tribal people of Dimasa district. There should be no apprehension or fear that any indigenous tribe will be left behind in this district. It has never happened, it will never happen. But any agreement which might compromise on the territorial integrity will jeopardize the future of this district, which is what we don't want. The reason why we have to address this again and again is because October 31st is supposed to be the deadline, and till now no official statement from the Assam government or the NCL's Autonomous Council have come forward to reiterate the fact that no compromise will be done on the part of the Assam government.
And so we, the Congress Party representing the people of Dimasa, would like to state that we wish for peace, we wish for speedy solution to this decade-old issue. We want development for all the indigenous people of Northeast India, and we know that peace is the only way to go forward. But at the same time, we'd like to remind that Dimasa and its people are not ready and will not accept in any case any compromise when it comes to its territory or in terms of dilution of Sixth Schedule powers. And if we allow for a territorial council or a development council, then it will be compromise of the powers of our Sixth Schedule district. At the same time, we should also remember that in the recent past, Panchayati Raj, detention camp, a lot of issues have come up where it is a clear indication that the power of the Sixth Schedule and the rights are being trampled upon. And that is why there are apprehensions that if this agreement, which is obviously done without taking the people of Dimasa as stakeholders, this agreement has been going on between NSC and IM and other parties and the government of India, but of course people of Assam or Dimasa are not stakeholders or not are not the participants in this agreement. So all we can do is request, and today we are requesting again to not let this happen. We have trust in the Assam government and the government of India that no compromise will be made, and Dimasa district will remain a Sixth Schedule area district, and which will take care of all the indigenous tribe people living in the district. Thank you. Namaskar. Aaj Congress ki taraf se hum log ek press meet call kiya hai. Karan ho gaya aane wala kal, yani 31st October. Sabko malum hai ki mahatvapurna kal decision hona ja raha hai. Government of India and NSC and IM ka beech mein. To मीडिया में देखने मिला है, खासतौर पर जो कुछ एग्रीमेंट होने जा रहा है, तो खासतौर की उन लोगों को जो काउंसिल्स वगैरह वगैरह देने का ऐसा हम लोग मीडिया में देखा है. लेकिन हम लोग को एक सवाल है और चिंता भी है. डेट हम लोग चाहता है ये रिजॉल्व हो ये प्रॉब्लम्स, बट एट द सेम टाइम जो वर्तमान जो अभी सरकार है एंड ऑफ रूलिंग पार्टी बीजेपी, जो इसको सॉल्व करने के सॉल्यूशंस लाने में यहाँ पे हम लोग यहाँ प्रॉब्लम्स क्रिएट ना हो तो बेहतर होगा, क्योंकि आज तक ना स्टेट गवर्नमेंट से ना हम लोग फ्रॉम द बीजेपी पार्टी इटसेल्फ स्टेट से कुछ ऐसा खास आज तक सुनने नहीं मिला जो द फेडरल स्ट्रक्चर ऑफ द स्टेट should would be upheld. Okay, aaj tak kuch clarification nahi hua, isliye bahut sara ambiguity cheez hai in terms of khasur hamara Dimasa ko agar Dimasa ko bare mein agar sab ye is NSC and IM ka proposal mein kiya hai nahi, to hum log chinta lagta hai kyunki jo bhi ho hum log ka jo integrity of the district and the federal structure of the state should not be disturbed at all. तो ये चाहता है कि आने वाला काल में ये ना हो, क्योंकि किसी की सोल्यूशंस लाने में यहाँ में हम लोग और प्रॉब्लम क्रिएट ना हो, ये विनती करता है. क्योंकि बहुत ऐसा इंसिडेंट्स भी हो गया है, बहुत सारा यहाँ पे लास्ट जो इंसिडेंट लास्ट ईयर जनवरी में जो खासतौर की एक मीडिया में जो निकला है दैट सर्टेन पर्सन हैज़ गिवन ये फॉर्मूला ऑफ रिजॉल्विंग दिस प्रॉब्लम, तो उसी विषय में यहाँ में हम लोग का दो व्यक्ति देहांत हो गया. तो ऐसा ना हो ऐसा कुछ इंसिडेंट्स जो खासतौर के उसमें कोई बोला है देयर वाज पॉलिटिकल पार्टी ने ये सब गुमराह किया लोगों को, इंस्टिगेट किया, लेकिन
देखने में आया तो इट वॉज कलेक्टिव डिसीजंस ऑफ ऑल द सिविल सोसाइटी ऑफ डिमासा. तो अभी ये सवाल हो गया, अभी रिस्पॉन्सिबिलिटी इज विद लाइंग विद द डिस्पेंसेशन जो उन लोग किया. हाँ, आज तक कुछ आश्वासन, सिर्फ आश्वासन दिया है बट क्लियर कट क्या होगा नहीं होगा हम लोग को, खास हम लोग को डिस्ट्रिक्ट के लिए, वो क्लियर कट आज तक बोला ही नहीं. तो आई डाउट ये दी ऑनेस्टी ऑफ दिस बीजेपी गवर्नमेंट इन टर्म्स ऑफ हम लोग का सेफ गार्ड, इन कीपिंग द सेफ गार्ड ऑफ हम लोग का डिस्ट्रिक्ट का एंड द स्टेट का फेडरल स्ट्रक्चर एंड द इंटीग्रिटी ऑफ द डिस्ट्रिक्ट. सदियों से हम लोग एक साथ यहाँ में सिख शेड्यूल में जितना भी जात है इरेस्पेक्टिव ऑफ वर्ड हम लोग सब मिलजुल के चला है. पॉलिटिकल हम लोग लिवरेज भी दिया है सबको. सो ये जो भाईचारा का चीज़ है हम लोग वी वॉन्ट टू मेनटेन. एक दिमासा बोलने से एक वेरी यूनिक डिस्ट्रिक्ट है, 13 डिफरेंट ट्राइब्स एंड वन ऑफ द ऑल मेजर स्टॉक ऑफ जितना भी नॉर्थ ईस्ट में जितना भी ट्राइब्स है बोलने से यहाँ पे सब द मेजर स्टॉक ऑफ द पीपल रिसाइड्स इन वन डिस्ट्रिक्ट, ये छोटा सा डिस्ट्रिक्ट. तो इसका जो मोजेक ऑफ कल्चर एंड प्लस द पॉलिटिकल मोजेक जो हम लोग ये ब्लैंड करके रखा है सिख शेड्यूल, इसको हम लोग मेनटेन करना चाहते हैं. इसमें कोई इस ये जो कल की जो सोल्यूशंस अगर हुआ है इसको, अगर इससे कुछ बैड इफेक्ट्स अगर बुरा असर होगा तो हम लोग को दुख होगा. एंड अल्टीमेटली द रिस्पॉन्सिबिलिटी विल लाई विद द बीजेपी गवर्नमेंट एंड द बीजेपी गवर्नमेंट एंड द बीजेपी पार्टी इट्स. तो ये है हम लोग का चिंता की बात है, कल की बात. और दूसरी बात है अमेंडमेंट सिक्स शेड्यूल का भी बात आता है, अमेंडमेंट का भी, खासतौर की अभी विंटर सेशन में शायद कुछ प्लेस होगा क्योंकि UPDS और DSD का एग्रीमेंट को लेके बहुत जोरदार से इम्प्लीमेंटेशन का बात हो रहा है. तो ये अमेंडमेंट सिक्स शेड्यूल अमेंडमेंट भी होगा. तो सिक्स शेड्यूल के अमेंडमेंट की बात हम लोग दोबारा दोहराना चाहता है क्योंकि जब 2015 में हम लोग जब एंटायर हम लोग 10 ऑटोनोमस काउंसिल मिलके ड्यूरिंग कांग्रेस पीरियड हम लोग कुछ हम लोग मेमोरेंडम में दिया था सर्टेन फीचर्स जो हम लोग अमेंडमेंट में जो कॉमन इश्यूज है हम लोग वो प्लेस किया था. उस टाइम में हम दी फिनेंस मिनिस्टर अरुण जेटली को दिया था. तो उसको दोबारा हम लोग रिहाइट्रेट करना चाहता है. हम लोग का इलेक्टेड MSC उस दिन फोकस की मीटिंग में भी ये सवाल हम लोग ये रिहाइट्रेट किया है. जो हमेशा हम लोग जो 10 ऑटोनोमस काउंसिल जो इश्यूज हम लोग लिया है उसमें हो गया बर्तनपुर सबसे हो गया, एक तो हो गया सेपरेट मिनिस्ट्री ऑफ सिक्स शेड्यूल. हम लोग का सेपरेट मिनिस्ट्री ऑफ सिक्स शेड्यूल का जो डिमांड है हम लोग उसका दोबारा हम लोग रिहाइट्रेट करेगा. और ये 10 आने वाला ये कुछ दिन बाद में ज्वाइन एक मेमोरेंडम सबमिट होगा उसमें हम लोग का पहले का जो डिसीशंस जो हम लोग रिजोल्यूशंस लिया उसको रिहाइट्रेट कर रहा है. और खास एक तो आर्टिकल 280 जो फिनेंस कमीशन्स के जो एम्बिट को सिक्स शेड्यूल को लाने जो बात हुआ था वो एंटायर 10 ऑटोनोमस काउंसिल की बात हुआ है. वो शायद मोर ऑर लेस आर्टिकल 280 हैज़ बीन अमेंडमेंट हो गया. तो एक वन ऑफ द सक्सेस जो हम लोग कॉमन जो ऑटोनोमस काउंसिल का वो एक पूरा हुआ. तो दूसरा हो गया हम लोग का सेपरेट मिनिस्ट्री जो है एंड ऑफकोर्स बाकी इश्यूज हम लोग का जो अनेक अनेक अलग अलग डिस्ट्रिक्ट के अलग अलग प्रॉब्लम्स है वो सारा चीज़ें वो ये जो ड्राफ्ट बन रहा है उसमें शायद रिफ्लेक्ट होगा. उसके बाद में यहाँ में हम लोग रेस्पेक्टिव काउंसिल्स में ये भेजा जाएगा ताकि ये इसका लेजिस्लेशन होकर उसका अप्रूव होगा. तो ये सारा चीज़ें हैं और आने वाला सबसे आने वाला दिन में हम लोग का जो सबसे इम्पोर्टेंट बात हो गया जो BJP की तरफ से यहाँ का खासतौर का हम लोग को लोकल जो हम लोग का गवर्नमेंट है उसकी क्या स्टैंड है इन टर्म्स ऑफ ये हम लोग का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और IMP टॉक्स का उसका सॉल्यूशंस को ऊपर में ये लोग चिंता किया ना नहीं किया. और हैज़ देयर बीन एनी ट्रांसक्रिप्शन फ्रॉम टू द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंड और टू द गवर्नर और टू द स्टेट ऑफ असम हम लोग डिस्ट्रिक्ट एग्जीक्यूटिव कमिटी की तरफ से जो उन लोग को रिजर्वेशंस इन टर्म्स ऑफ जो सॉल्यूशन होना जा रहा है उसको कुछ ट्रांसक्रिप्शंस दिया ना नहीं दिया आज तक कुछ खासतौर पर मीडिया में नहीं बोला है. एंड दे हैव नॉट कम आउट विद एनी ओपन इन ब्लैक एंड वाइट. सिर्फ मीडिया में और कुछ प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपना प्रिंट हाउस में प्रिंट मीडिया में देखने मिला है सिर्फ अपना तरफ से जो सिर्फ आश्वासन दिया है
बट इन ऑफिशियली कुछ आज तक हम लोग ना काउंसिल ना स्टेट से कुछ ऑफिशियली को देने को हम लोग मिला भी नहीं, तो इसमें हम लोग बहुत डाउट है। फिर भी हम लोग ये आशा करता है कि जो भी हो अच्छा हो और अच्छा करने में किसी को बुरा नहीं करना है, ये विनती करता हूँ। और आगे हम लोग का MSC कुछ ऐड करेगा। थैंक यू। तो आज पूरा डिमासा भाषा से भी पब्लिक को जानकारी दिलाने के लिए डिमासा से बोलने को कोशिश कर लेंगे। तो जिन खाना जे सोशल मीडिया जासिंग बा किबिन पेपर हा किबिन किबिन हा जे टाखना एबो अक्टूबर बताई नहीं 31 तारीख नि बिसिंहानें नागालैंड नि NSNIM नि बसिनी दुखुआदी के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भारत सरकार उसी उसी दुखुआदी के प्रॉब्लम के सॉल्व करने में थी। और एबो 2015 हनें BJP सरकार जंग NSNIM जंग मासी फ्रेम ऑफ सैंकले लेबा उन्हीं बसावा सैनिक भाबु दो उदिजां दाखनानि बिसिंहानि NSNIM नि प्रब्लेम के सल्व क्लाइमेट थिदो जियाला जिं दिमासावनि सुबुं जाहि जिं नांजेब गरावखे थैस्तेगिन थियामा जे NSNIM नि प्रब्लेम के सल्व क्लाइबा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया NSNIM बुसी सैनलेगी बुसी के प्रॉब्लम सॉल्व क्लेबन क्लेही जिन जिनी गिदेनि सिं जिन मुसुबा आफुति जामनि गरावला गिरी बिदि थिगाला NSNIM 60-70 इयर्स जाखा जिनी इरा दिमासावनि पब्लिक राज्य रावबो दुखु जाफाबा बुसिन क्लेही उदिजां गवर्नमेंट ऑफ इंडिया प्रॉब्लम सॉल्व करके हम लोग फेयर बामु ठीक है। वो बुनी लुगुल गुहा NSNIM ने प्रॉब्लम के सॉल्व करके भाज जुड़ी जिनी दिमाहसाउनी प्रॉब्लम जिनी दिमाहसाउ हसे प्रॉब्लम बाइगोरे बा आसाम हसे बाइगोरे ठीक है ला अब बुकिले जिंगला गजा बजा जो या उदिमानी जिन सेंट्रल गवर्नमेंट के NSNIM के जिन बिलादु जे NSNIM नि प्रॉब्लम के सॉल्व करै बहा दिमासाव डिस्ट्रिक्टा डिस्ट्रिक्ट के आसाबा बलाम हाबो दोफाया हि प्रॉब्लम सॉल्व करै खलाय सिं उदिति जिन जादु बेदिसला राजा रं मिथिदु मनां नि सिं बगराव दंबा एबो दिमासाव के नागालैंड हा रिफामा थिहि सेंट्रल गवर्नमेंट बो बबुटुके बो बिचार खालायफाबा थिखाबो दिनसुसि जायाखौ थिबो हयथ' दाखानान बेसाइहा जाहारे बा यावहोनहा जाहारे थिखाबो जोंबो हामसिन दुखु माइमा आरो जों पाब्लिक नांजावैयाबो खुसिखे सेंट्रेल गभर्नमेन्ट दांदु थिखाला जोंबो डेम'क्रेसि हादुंयाबो सुबुंसे उदिबानि डेम'क्रेटिकेलि जोंबो जिनि बिलिसुसि जों बेलायदो बुखैलाय जोंला नांलाय लामा उदिजां 2018 नि जानुवारि 25 तारिखा माइबाहा घटना जायाबा बो घटना जायाबा बो इबो नागालैंड नि हाबाहानि उलिसुस घटना जाबा बहा जिनि दिमासा गिनि जालायराव थिलांलाबा उरिजां बहा हामसि दिमासाव डिस्ट्रिक्टनि सुबुं नागालैंड इसुनि ब्लामा हामसिनों थामसि बायगलायबा उलैजां उलैसुसि
फ्रांसुसी है गया लेबा बहा सावसिगिन नितिबा जे पॉलिटिकली मोटिवेटेड उलियाबा बुथिबा थिकाबो जानि हाके जानि नयामके जानि थंवा बंगे रावखिमान नेदे पॉलिटिकली जासिन बा आसाबान दारा जां जासिन क्रेबो जिं ग्रावसि लामसि जामान नांग्रे उदिजां पॉलिटिक्स या दंबा थिहि रुलिं पार्टि या दंबा थिहि जानि थंवा बंगे फिकुर बाहा जानि खरं यामके रुबाहा जानि नलायामके मलाय लाला फायबाहा याव गबो हि फ्रि फ्रि दं गुथिखाबो बबो जानांनिया उरिबानि एबो हातानि नि ब्लामा ग्राव थिलायबाहा सावसिबो पलिटिका पलिटिक्सा निसिंहि बा पलिटिक्स के थिहि उलि हाथान गे हामियाला माहालांबा जाया उलिजां बबुथुखि जों बिसारख्लायलायमा नांदो आर इलि हाजरा माइबा आं ग्रावथाय सिथिमा नांजाबखौ जे माइबांहा घटना जाबाहा बहा इनकुवारि कमिसन खामरिबा बह इनकुवारि कमिसनखे दिन्थिसिबो पाब्लिकलि बखे पाब्लिस खालायाखौ बहा जिबिनि दिमासावनि पाब्लिक राव बहा हामसिनिं दंबा उदि जाय आसलि थिबो गभर्नमेन्टनिखे एक्सन लामा बहा सुबुंगिनिखे गावथाय रिबेन खालायहि एक्सन लामा नांमा थिथियाबो गोराव गभर्नमेन्ट बथिबा इभेन चिफ मिनिस्टार ससि बथिबा बखे इनकुवारि खालायरिनां उदि बखे हामसिसि जों बिसार खालायरिनां थिबा थिबो दिन्थिसि बखे हहिदिं दुख' थिखाला इलि जिनि दिमासाव डिस्ट्रिक्टे मलाय नेरि हाबाहा बा जिनि दिमासाव डिस्ट्रिक्टे हा सिमा बबहा जिं जुदि गभर्नमेन्टनि सिंबो थुखिजावमा पाब्लिकनि रुलिं पार्टिनि सिंबो जिं जादि जादि थियावमा गासु सियख्लायजावमा उलि थिखाला जिनि दिमासाव डिस्ट्रिक्टा दंया राव आसाबा जादि जासिन जिं हामसिन दुखु नांमोन गोराव आर बल दुखु नांया नांहि जिं आसाबा थिबो हाथान लामाथावलायमोन नांमासे उरिबानि एनएसएन आइएमनि प्रब्लेम सल्भ जायाखौ थिबो जाबानियाव ना बिदि जानां काउन्सिलनि रुलिं काउन्सिलहा खामिया राव रुलिं सेरावबो इदि जामा उलिबो मसिबथिया जिहाना थुबालाय दङादु आसाम गभर्नमेन्टबो उलैनों आर सेन्ट्रेल गभर्नमेन्टबो उलैनों उरिबानि बिदि जानां थिफिया थिखाबो जाखाला लाय जाम जामदु उरिबान जाय आसाम सिखानों जिं कंग्रेसनि गेदेरनिसिं पाब्लिकखौबो खानसुमा नांजावबा एखेनिसि बिसार खालायमा नांगौ पाब्लिक रावबो आर काउन्सिल लाखामिया राव रुलिं पार्टिनि सिएम इएम जे रावबो जाहाथे जिनि दिमासाव डिस्ट्रिक्टनि सुबुं नागालेण्ड एनएसएन आइएमनि प्रब्लेम सल्भ खालायबाहा जाहाथे दुखु माया गथाय बखे काउन्सिलनि हजारावबो बखे बिसार खालायमा नांग्रे उदिथि जिं कंग्रेसनि गेदेरनिसिं पाब्लिकनि पाब्लिक जाहि कंग्रेसनि गेदेरनिसिं जिनि एबो खांसुमा निसिने खोनारिदो रायजो रावनाय खोनारिदो काउन्सिलनि रुलिं पार्टिनि जों खोनारिदो लिथिनो आं जामोनलादो जुथाय